भाई लोग जो आपको ये दिख रहे हैं ना सफ़ेद सफ़ेद, एक्चुअली ये लग रहे हैं कागज़ के टुकड़े से। एक्चुअली ये सीढ़ियाँ है, ये न्यू मुंबई में ज़्यादा आते पानी के नज़दीक। देखो कितने मस्त लग रहे हैं, देखो कितना मस्त लग रहा है। वाह, देखो लग रहा है नहीं मस्त। देखो कैसे लाइन से जा रहे हैं। अरे वाह यार, मज़ा ही आ गया, मतलब देख के दिल खुश हो गया। और ये एरिया है, गेस करो कौन सी एरिया है।